इधर देखो ना, मुझे ये वाला गन्ना खाना है। अरे गुड़िया पहले इधर आओ। अरे नहीं मम्मी, पहले मुझे ये गन्ना तोड़ के दो ना। अच्छा ठीक है गुड़िया रानी, तुम वही रुको, मैं अभी आती हूँ। अरे मम्मी मैं इसे तोड़ के देखो। अरे नहीं तुमसे नहीं होगा। अरे मम्मी तो फिर जल्दी आओ ना, यही वाला है ना, हटो पीछे थोड़ा सा। ये लो कट गया। चलो ये देखो टूट गया, और ये लो खाओ इसे। चलो गुड़िया अब घर चलते हैं, बारिश आने वाली है। अरे मम्मी मेरे लिए रुको ना, मैं पीछे रहती हूँ तो मुझे डर लगता है। अरे पापा ये देखो ना, गन्ने का छिलका मेरे दांत में फंस गया। अरे मम्मी चलो हम इस गन्ने को आग के ऊपर पका के खाते हैं। अच्छा ठीक है गुड़िया रानी, रुको मैं अभी आग जलाती हूँ। पता नहीं ये गन्ना पकने के बाद कैसा लगेगा। अरे वाह, ये गन्ना तो अच्छे से पक गया। ये लो गुड़िया रानी, पका हुआ गन्ना, अब खा के बताओ कैसा लग रहा है। अरे मम्मी बहुत ही मीठा है।